खुद से ऐसे रोज लग जाते हैं। ये देखिए बेटा मैं खिलाता हूँ ना, मेरे को खाने नहीं देंगे अब ये दोनों। ये देखिए दोनों ऐसे करते हैं मेरे बच्चे, दोनों ऐसे परेशान करते हैं। देखिए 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 दोनों को देखिए। मम्मा को नहीं खाने देना खाना, शराब ही खाओगे एक चपाप लो। ये मेरे बच्चे जो है ना, जैसे मैं मॉर्निंग खाऊं शाम को खाऊं जैसे खाना खाऊं, ये भागते हुए जाते हैं, चाहे कुछ भी लेके बैठे। ऐसे करते हैं मेरे बच्चे, ऐसे परेशान करते हैं मम्मा को कि ऐसे मम्मा के खाने पे हमला करते हैं हम लोग। हाँ क्या आप करते हो ऐसे? आपके बच्चे करते हैं ऐसे जैसे हम करते हैं? तो ऐसे, और मैं इनको रोकती भी नहीं हूँ क्योंकि ये खाती है, मेरे बच्चे बहुत मन से खाते हैं मम्मा के साथ खाना, तो मैं मना भी नहीं कर पाती। फिर मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं अभी तो, है ना, कि मम्मा कैसे मना करेगा, कैसे मना कर देगा फिर मम्मा।